من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين وقال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ما هذه الأذاهي يا رسول الله قال سند إبراهيم عليه الصلاة والسلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بكل شعرة حسنة إلى آخره وكما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم دینی بھائیو انتہائی خوشی اور انبساط کا موقع ہے اللہ رب العالمین نے زندگی میں ایک اور مرتبہ یہ مبارک اور عظیم ترین دن ہم سب کو عطا فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کے جو فضائل بیان فرمائے ہیں اگر ان پر انسان کی نظر رہے تو انسان یقیناً بے انتہا خوش بھی ہوتا ہے اور پر امید بھی رہتا ہے. یوں بھی اللہ رب العالمین نے عشرہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کو قرآن پاک میں بہت افضل قرار دیا ہے اور پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ارشادات کے ذریعے اس عشرے کی فضیلت کو بھی بیان فرمایا اور خاص طور سے آج کا جو مبارک ترین دن ہے اس کی فضیلت کو بھی بیان فرمایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی میں ہمارے لیے کیا ثواب ہے، کیا اجر ہے، اور یہ کس کی سنت ہے، کیوں ہم اس کو کرتے ہیں؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا کہ تمہارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں بہت سے پیغمبروں کا تذکرہ فرمایا لیکن سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ بہت سے مقامات پر فرمایا. ایک موقع پر فرمایا ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم تنہا ایک امت ہے. بڑی تفصیل کے ساتھ مختلف مقامات پر سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاکیزہ اور عظیم کردار کو واضح کیا گیا ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد بڑے انبیاء میں حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے ہیں. آپ سے ہی پھر آگے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بہت مبارک سلسلہ چلا، یہاں تک کہ ان کے بعد جو بنی اسرائیل کے پیغمبر آئے تقریباً 100,000 پیغمبر ان میں تشریف لائے ہیں. ان کی شاخ جو کہ الگ ہے لیکن سلسلہ چلا. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، پھر یہ سلسلہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا چلتا رہا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے مختلف امتحانات میں ڈالا اور سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہر امتحان میں کامیاب ہوتے چلے گئے. خود اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا انی جاعلک للناس اماما. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی کس درجے کی قربانیاں رہی ہوں گی. اور پھر ایک مرحلہ ایسا آیا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو وطن چھوڑنا پڑا اور اسی وطن چھوڑنے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو
मिस्र और शाम की तरफ हिजरत करनी पड़ी, और फिर वहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक दुआ फरमाई, रब्बी हबली मिन सालिहीन इला उल आलमीन, बुढ़ापे की इस उम्र में मुझे आप औलाद की नियामत से नवाजें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा अव्वल हज़रत सारा, उनके बतन से कोई औलाद पैदा उस वक्त तक नहीं हुई थी, और फिर चाहे मिस्र ने जो अपने साहबजादी हज़रत हाजरा को हज़रत सारा को दे दिया था, हज़रत सारा के इशारे से हज़रत इब्राहिम ने हज़रत हाजरा से शादी की और दुआ भी की, ये दुआ कबूल हुई। वबशरनाहु बिग़ुलामिन हलीम, इब्राहिम आप दुआ कर रहे हैं तो हम आपकी दुआ को कबूल फरमाते हैं, और एक ऐसा साहबजादा अता फरमाएंगे जो इंतहाई हलीम भी होगा, बुर्दबार होगा, फर्माबरदार होगा। तो 87 या 90 साल की उम्र में हज़रत इस्माईल पैदा हुए, और यूँ अल्लाह के इशारे से ही फिर माँ और बेटे को हरम में के करीब बसाया गया। इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलाह फ़जल अफ़िदतन मिनन्नास तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिन समरात लअल्लहुम यशकुरून। सैयद इब्राहिम की दुआ कुरान पाक में मौजूद है। इलाहु आलमीन इस माँ और बेटे को मैं यहाँ बसा रहा हूँ जो वादी एक गैर ज़ीज़र है, जहाँ दरख्त नाम की कोई चीज़ नहीं है, पत्ता नाम की कोई चीज़ नहीं है, इन चीज़ों से साया यहाँ नहीं है, बिल्कुल रेगिस्तान है, चटियल मैदान है, वादी गैर ज़ीज़र है। क्यों बसा रहा हूँ? इसलिए कि यहाँ नमाज कायम हो। रब्बना लियुक़ीमुस्सलाह फ़जअल अफ़ीदतन मिनन्नास, फिर आप मालिकुल मुल्क हैं, आप खालिक कायनात हैं, आप इंसानों को पैदा भी करते हैं, उनकी क़ुलूब की कैफियत को जानते भी हैं और उनकी क़ुलूब की कैफियत को बनाते भी हैं। आप अपने बंदों के क़ुलूब को इस तरह मुतवज्जह फरमा दीजिए ताकि काफ़िले के काफ़िले, कौमे के कौमे यहाँ आएँ, और फिर हरम को आबाद करने वाले भी कुछ लोग हों। रब्बना लियुक़ीमुस्सलाह फ़जअल अफ़ीदतन मिनन्नास, अफ़ीदतन मिनन्नास, आप लोगों को मुतवज्जह कर दीजिए वो यहाँ आएँ और फिर यहाँ आकर ठहराव करें। साथ में फरमाया इलाहुल आलमीन यहाँ के लोगों को रोज़ी की मुशक्क़त में नहीं डालना। तहवी इलैहिम वरज़ुक़हुम मिनस्समरात लअल्लहुम यशकुरून, यहाँ के लोगों के लिए फलों से फरावानी दीजिए, तरह तरह के रिज़्क़ दीजिए, रिज़्क़ की तंगी हरम में बसने वालों को मत दीजिए। इलाहुल आलमीन हरम को आबाद कर दीजिए। हरम के आबाद होने की दुआएं हो गई। हम में से हर भाई जानता है कोई पैगंबर जब दुआ करता है तो पैगंबर की दुआ दुआ होती है। वैसे भी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब आदमी सिद्क़ दिली के साथ दुआ करता है अल्लाह दुआओं को कबूल फरमाते हैं। खुद रब्बुल आलमीन ने वादा फरमाया उदउनी अस्तजिब लकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला एक सहाबी हैं, उन्हें एक अजीब हदीस बयान की। फरमाते नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौके पर हम सहाबा के दरमियान एक हदीस कुदसी को बयान किया। हदीस कुदसी उसे कहते हैं कि पैगाम तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का हो, जो कुछ इरशाद फरमाया जा रहा है वो अल्लाह की जानिब से हो, और ज़बान मुबारक के अल्फाज जनाब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हों। तो सैयदना अबू ज़र ग़फ़ारी ने अल्लाह के रसूल से सुना, अल्लाह के रसूल ने जिब्रील अमीन से सुना, और जिब्रील अमीन ने ख़ुद रब्बुल आलमीन से सुना। क्या हदीस है? नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं मेरे बंदो तुम गुमराही पर हो, तुम गुमराही पर हो, तुम मुझसे हिदायत मांगो मैं तुम्हें हिदायत दूंगा, इसलिए कि हिदायत मेरे कब्ज़े कुदरत में है।
यानी मेरे बंदे गुमराही पर हों, हिदायत तलब करें, तो मैं उनके तलब करने पर हिदायत उनको दूंगा। साथ में फरमाया, मेरे बंदो तुम खताओं पर खताएं करते चले जाते हो, मुझसे मगफरत मांगो, मैं तुम्हारी मगफरत करूंगा। मेरे बंदो तुम रिज़्क के अदबार से परेशान हाल रहते हो, तुम मुझसे रिज़्क मांगो, मैं तुम्हें रिज़्क दूंगा। साथ में फरमाया रब्बुल आलमीन ने, ऐ मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी उम्मत को कहिए, अगर अगले और पिछले, मुर्दा और जिंदे, अमीर और गरीब, अगर सारी कायनात में बसने वाले मखलूक किसी एक मैदान में जमा हो और फिर मुझसे हर आदमी अपनी अपनी चाहत को तलब करे और मैं हर आदमी को उसकी चाहत दे दूँ, तब भी मेरे ख़जाने में से इतना कम नहीं होगा जितना समुंदर से पानी डुबोने सुई डुबोने से उसमें से पानी कम होता है। आप समुंदर के किनारे खड़े हों, उसमें एक सुई को डुबोएं, उसमें कलम को डुबो दें, समुंदर से कितना पानी कम होगा। पर मैं अगर सारी दुनिया में अव्वल से आखिर तक मुर्दे हो या जिंदे, अमीर हो या गरीब, कोई भी मखलूक को, सारी मखलूक किसी मैदान में जमा होकर मुझसे अपनी अपनी चाहत तलब करे और मैं हर एक को अपनी उनकी चाहतों के मुताबिक देता रहूं, तब भी मेरे ख़जानों में कोई कमी आने वाले नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं, मुझे करना क्या है, कौन कहना है, फ़ैकुन हो जाता है। अल्लाह फरमाते हैं, मैं ख़जानों का मालिक हूँ, मुझसे मगफरत को मांगो, मुझसे रिज़्क को मांगो, मुझसे हिदायत को मांगो, मुझसे आफियत को मांगो। तो यही दुआ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत सारा और हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल को हरम में बसाते वक्त की, इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन ग़ैरि ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रम इलाहुल आलमीन, मैं इन दोनों को यहाँ बसा रहा हूँ जो वादी ग़ैरि ज़ी ज़रअ है, कोई आदमी नज़र नहीं आ रहा है जिससे गुफ्तगू की जाए, कोई दरख्त नज़र नहीं आ रहा है जिसके नीचे इनको बिठाया जाए, कोई पत्ता नज़र नहीं आ रहा है जिसको तोड़ कर बच्चे को खेलने के लिए दिया जाए। ये तो बिल्कुल रेगिस्तान है, लेकिन अम्बिया का एक यकीन होता है, एतमाद होता है। हज़रत इब्राहिम ने दुआ की और फिर इस दुआ के नतीजे में हरम में फरावानी आई और फिर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अकलौते साहबजादे हज़रत इस्माइल की यूँ उम्र बढ़ती रही। आपकी उम्र बाद रिवायत के मुताबिक 13 साल की हुई या 9 साल की हुई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और इम्तहान लेना चाहा और सख्त तरीन इम्तहान था, और सख्त तरीन इम्तहान था, ये इम्तहान आसान नहीं था। इससे पहले के जो इम्तहान थे वो भी आसान नहीं थे। वालिद के सामने दावत का देना, ऐसे माहौल में दावत का देना जहाँ नजूम परस्ती और सनम परस्ती आम होती हो, इनके वालिद खुद सनम बनाया करते थे, उनको दावत देना, बादशाह वक्त को दावत देना, आग में कूद जाना, ये सारे इम्तहान इंतहाई सख्त थे। लेकिन अब जो इम्तहान आने वाला था वो इंतहाई सख्त इम्तहान था। लेकिन अम्बिया अलैहिस्सलाम का अल्लाह से एक अजीब ताल्लुक होता है। दरअसल इन इबादात के ज़रिए यही सिखाया जाता है, बंदा अल्लाह का होकर रह जाए, बंदा अल्लाह का होकर रह जाए। कुर्बानी क्या है, फ़लसफ़ा कुर्बानी क्या है, कि सब कुछ अल्लाह के लिए निशावर कर दे। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कहलवाया गया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ऐ मोहम्मद करीम आप कहिए, इन्ना सलाती व नुसुकी, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना, व महयाया व ममाती, मेरा मरना, मेरा जीना, मेरा मरना, लिल्लाही अल्लाह ही के लिए है। बस बस ये है वो मरकजी नुक्ता जिसके लिए हम सब यहाँ जमा हुए हैं। मेरे ईमान वाले भाइयों, ये दिन दावत देता है हम अल्लाह से अपने टूटे हुए ताल्लुक को मजबूत करें। ये दिन हमें फिर याद दहानी कराता है हम सब अल्लाह की मिल्कियत में हैं। सर के बालों से पैर के नाखून तक हमारे पास जो कुछ है सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का है।
आदमी तन्हाई में बैठकर कभी सोचे और फिर गौर करे, ये सारी प्रॉपर्टी मेरी नहीं है, मेरे आबा व अजदाद की नहीं है, मेरी बरादरी की नहीं है, ये सारी प्रॉपर्टी जो मेरे पास है अल्लाह की ही है। सबसे पहले आदमी ईमान की नियामत को देखे, मेरे पास ईमान की नियामत है, अल्लाह ने ही दी है, वरना दुनिया में करोड़ों और अरबों लोग हैं जिन्हें ईमान की नियामत अल्लाह ने नहीं दी। आपका और मेरा इंतखाब हुआ है और इंतखाब पर अल्लाह का शुक्र करना चाहिए और इंतखाब की कदर करनी चाहिए। ये आपका और मेरा इंतखाब हुआ है, इस इंतखाब पर अल्लाह का शुक्र भी करना चाहिए, इस इंतखाब की कदर भी करनी चाहिए। दुनिया में अरबों लोग हैं जिन्हें ये नियामत नहीं मिली है। इस नियामत के साथ साथ सर के बालों से पैर के नाखून तक ये जो खरबों की प्रॉपर्टी हमारे पास है, दिल की शक्ल में, दिमाग की शक्ल में, आँख की शक्ल में, ज़बान की शक्ल में, हाथों की शक्ल में, कदमों की शक्ल में, सोच की शक्ल में, हर हर नियामत के बारे में आदमी सोचे। कभी तो बैठकर सोचना चाहिए आदमी को, मेरे पास जो कुछ है मेरा नहीं है, अल्लाह न चाहते मुझे वजूद ही न देते, अल्लाह चाहते तो दरख्त बना देते, पत्थर बना देते, कुछ और बना देते, न चाहते तो कुछ भी ना बनाते। फिर कभी इंसान अपने आप से बात करना चाहिए कि बंदा है खुदा, खुदा कितनी नियामतें तेरे पास हैं, किसकी हैं? लिल्लाही, अल्लाह ही की हैं। बस ये वो मरकजी नुक्ता है, ये वो मरकजी नुक्ता है जिस पर हमारी तवज्जो रहनी चाहिए। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाही, बस ये वो पाकीज़ा हिदायत है जो हमारे हर बच्चे की ज़बान पर हो, जो हमारी हर बच्ची की ज़बान पर हो, जो हमारे हर नौजवान की ज़बान पर हो, जो हमारी हर बहन की ज़बान पर हो, जो हमारे हर बुज़ुर्ग की ज़बान पर हो, जो हमारी हर माँ की ज़बान पर हो, जो हमारे हर छोटे की ज़बान पर हो, हर बड़े की ज़बान पर हो। इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती, मेरा जीना मेरा मरना है किसके लिए है? जिसने वजूद को बख्शा है, जिसने मुझे अता किया है, उसी का तो है, मेरा क्या है इसमें? अरे ईमान वाले भाइयों, ये ईमान की नियामत अजीम तरीन नियामत है, लेकिन इसके तकाजे हैं। इस नियामत के मिलने के बाद बंदा अल्लाह से कामिल जुड़ जाना चाहिए, जो इस मुबारक हिदायत में तालीम दी जा रही है कि हर वक्त बस अल्लाह से बंदा जुड़ा रहे। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1450 साल पहले पेशन गोईयाँ की, और तीन पेशन गोईयाँ जो इस वक्त एक हदीस उलोशन में अर्ज़ करूँगा की हैं, और वो हर बहरुफ इस वक्त सच हो रही हैं। सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी हैं। अन अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك على الناس زمان ان ياتي على الناس زمان علي ज़माना करीब आ रहा है, ज़माना करीब आ रहा है, तीन चीज़ें ज़माने में होंगी, यानी तीन चीज़ें आम हो जाएंगी। क्या होगा? ला यबका मिन अल इस्लामी इल्ला इस्मुहु, इस्लाम होगा लेकिन सिर्फ नाम का बाकी रहेगा, यानी कलमे पढ़ने वालों की बहुत बहुतात होगी, बस्तियां होंगी, मार्केटें होंगी, इलाके होंगे, उनकी आबादी होंगी, उनके पास दुनिया की सारी फरावानी होगी, तेल के ज़खायर भी उनके पास होंगे, मंडियां भी उनके पास होंगी, और न जाने किस किस की मार्केटें भी उनके कब्जे में होंगी, वो बहुत से मुल्कों में दनदनाते हुए भी फिर रहे होंगे, उनके पास बेशुमार चीज़ें होंगी, दुनिया में वो दुनियावी एतबार से खूब से खूब तर होंगे। लेकिन साथ में फरमाया ला यबका मिन अल इस्लामी इल्ला इस्मुहु, पैगंबर की ज़बान तर्जुमान और पैगंबर की ज़बान सादिक फरमा रही है, ला यबका मिन अल इस्लामी इल्ला इस्मुहु, इस्लाम होगा लेकिन सिर्फ नाम होगा इस्लाम का, इस्लाम की हकीकत नहीं होगी, इस्लाम नाम होगा। ज़िंदगियों में कलमा होगा लेकिन कलमे की जो हकीकत है, सर के बालों से पैर के नाखून तक जो कलमे की बरकत से
आदमी के वजूद में दौड़ना चाहिए, जो नियामतें दौड़नी चाहिए थी, जो सिफात पैदा होनी चाहिए थी। पैगंबर फरमा रहे हैं, बस्ती की बस्तियाँ, मोहल्ले के मोहल्ले, घर के घर इस नियामत से खाली हो जाएंगे। बस इस्लाम होगा, मुस्लिम ममालिक होंगे, मुसलमानों के खित्ते होंगे, उनकी बस्तियाँ होंगी, उनके इदारे होंगे, उनके इलाके होंगे, उनके मोहल्ले होंगे, उनकी मार्केटें होंगी, उनके शहर होंगे। पैगंबर फरमा रहे हैं, 1500 साल पहले फरमाया, ला यबका मिनल इस्लामी इल्ला इस्मुहु अली, इस्लाम मौजूद होगा, कलमा तब भी पढ़ा जाएगा, लेकिन हकीकत अंदर में नहीं होगी, हकीकत अंदर में नहीं होगी। और हम में से हर भाई जानता है, हम में से हर भाई जानता है, दुनिया और दुनिया के सामान अंदर के सरमाए से चलते हैं, बैरून से कुछ नहीं चलता है। आपके पास मोबाइल है, अंदर बैटरी नहीं है कि बोलने का नाम नहीं लेगा। आपकी गाड़ियां हैं, अंदर मशीन ना हो चलने का नाम नहीं लेगी। आपकी घड़ियां हैं, अंदर मशीन ना हो टाइम देखने का नाम नहीं लेगी। ये सब कुछ अंदर के माये से चलता है। अंदर खाली है तो बाहर एक खोल होता है, और खोल चाहे जितना भी ज़्यादा कीमती हो, यानी चेहरे चाहे कितने भी ज़्यादा खूबसूरत हो, वो चाहे कितने भी ज़्यादा स्याह हो, चेहरों से क्या होता है, असल अंदर का सरमाया है। पैगंबर फरमा रहे हैं, अली यूशकु अलन्ना से ज़मानुन, ज़माना करीब आने वाला है, तुम देखोगे अलन्ना से ज़मानुन, लोगों में एक दौर ऐसा आएगा, ला यबका मिनल इस्लामी इल्ला इस्मुहु, बस इस्लाम नाम का रह जाएगा। इस्लाम की जो हकीकत है वो बस्तियों से निकल जाएगी। इस्लाम क्या है, इस्लाम क्या तालीमात देता है, इस्लाम किस रुख पर चला रहा है, इस्लाम की नियामत मिलने के बाद आदमी को क्या करना चाहिए, आदमी इन खूबियों से खाली होता चला जाएगा। अल्लाह रहम फरमाए। यूँ इनफरादी तौर तो बेशुमार लोग होंगे, इज्तमाईत के बारे में फरमाया जा रहा है, अक्सरियत ऐसी होगी कि इस्लाम से खाली होते चले जाएंगे, यानी अंदर के माये से वो खाली हो जाएंगे। आज का ये दिन हमें इसकी तलकीन करता है, बल्कि ये तजदीद अहद का दिन है। हम इस बात का अहद करें, हमारा मरना हमारा जीना इस्लाम ही के लिए है। अल्लाह ने हमें इस्लाम की नियामत से नवाजा है, ये हमें सबसे ज़्यादा अजीज होना चाहिए। हमें अल्लाह से बार बार दुआ मांगनी चाहिए, इलाहुल आलमीन बस ईमान पर साबित कदम रख, ईमान पर हमारी नस्लों को साबित कदम रख। इस्लाम से बड़ी नियामत कोई नियामत नहीं है, ईमान से बड़ी नियामत कोई नियामत नहीं है। आदमी इस नियामत का शुक्र भी अदा करे, इस इंतखाब पर बार बार पूरा उतरने की कोशिश भी करे, और इस पर अल्लाह का शुक्र भी करे कि अल्लाह आपने मुझे इस्लाम जैसी अजीम तरीन नियामत अता फरमाती है। दुनिया में करोड़ों लोग हैं जिनके पास दुनिया का सारा साजो सामान है, लेकिन ईमान इस्लाम उनके पास नहीं है। तो पहली बात इरशाद फरमाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यही बात इब्राहिम ने कही है अलैहिस्सलाम। सैयदना इब्राहिम ने तो उस वक्त कहा है जब चलते फिरते थे, अपनी औलाद से पूछा, खबरदारी बताओ मेरे बाद तुम किस रुख पर चलोगे। औलाद से कहलवाया अपने सामने, आपके रुख पर चलेंगे। यही चीज़ जनाब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलाई जा रही है, और यही चीज़ आपने हजतुल विदा के मौके पर सहाबा से कहलवाई, बल्कि शहादत मुबारक की उंगली से इशारा किया, अल्लाह मशहद अल्लाह आप गवाह रही है। एक वो वक्त था जब मैं गारे हिरा में था तो तनहा था, एक आज का वक्त है जब रहमत से खिताब हो रहा है, 1.5 लाख के करीब सहाबा सामने मौजूद थे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मुबारक अंगूठे मुबारक से आसमान की तरफ इशारा करके फरमा रहे हैं, अल्लाह मशहद अल्लाह आप गवाह रहना, मैंने आपका दीन पहुंचा दिया है। एक वो वक्त था जब मैं हिरा से अकेला उतर रहा था और मैं कप कपा रहा था और खदीजा ने मेरे कंधे पर कमली डाल दी थी, एक वो वक्त है, और 23 साल के बाद यह वक्त आया है मेरे सामने, 1.5 लाख के करीब मेरे सामने पाकिजा नफूस है, अल्लाह मशहद अल्लाह आप गवाह रहिए, आपने जो कुछ मुझे दिया था मैंने उसको पहुंचा दिया है। यही गवाही घर के बड़े को अपने
परिवार से, अपने कुंबे से लेनी चाहिए। मेरे पास जो दीन है वो मैंने तुम तक पहुंचाया या नहीं पहुंचाया? आज दीन मुंतकिल क्यों नहीं हो रहा है? आज अखलाक मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे हैं? आज अंदर का दर्द मुंतकिल क्यों नहीं हो रहा है? आज अंदर की सिफात मुंतकिल क्यों नहीं हो रही है? मुसलमान अपनी उन पाकीज़ा सिफात पर जिन पर उनके असलाफ पर खड़े थे, जो उनके अंदर मौजूद थी, उस तरफ क्यों नहीं आ रहा है? इसलिए कि आज अब मुंतकिल होना बंद हो गया है, मुंतकिल होना बंद हो गया है। आपने आपने किसी मकाम पर आपने टूटियाँ लगा दी हो और फिर टंकी का कनेक्शन बंद हो चुका हो या टंकी से पानी ख़त्म हो चुका हो, आप इन सारी टूटियों को खोलिए, सवाए हसरत के, सवाए अफसोस के और क्या मिल हिस्से में आएगा? इसलिए कि जिस टंकी में पानी रहता है वो सारी की सारी खाली है। आप एक बर्तन में आज बर्तन से कुछ तकसीम करना चाहते हैं, जब बर्तन ही खाली है आप क्या तकसीम करेंगे? आज अखलाक मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे हैं? आज औसाफ मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे हैं? आज रात का रोना धोना मुंतकिल क्यों नहीं हो रहा है? आज बाकीदा जज्बात मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे हैं? आज इस अजनबी अखलाक मुंतकिल क्यों नहीं हो रहे हैं? इसलिए कि जिनसे मुंतकिल होते वही नफूस खाली के खाली हैं। मुंतकिल कैसे होंगे? मुंतकिल कैसे होंगे? कैसे मुंतकिल होंगे? पहले मुंतकिल होते थे, माएँ मुसल्लों पर रोती थी और बेटों बच्चों के अंदर वो पाकीदा सिफात मुंतकिल होते थे। बाप हाथ उठा उठा कर दुआ करते थे, पाकीदा सिफात मुंतकिल होते थे। खुद घर के बड़े के अंदर पाकीदा सिफात होते थे तो वो मुंतकिल होते थे। अब जब आदमी खुद आज़ाद हो जाए, गाफिल हो जाए, इस नियामत से बेफिक्र हो जाए, इस्लाम की नियामत को नियामत समझे ही नहीं, मादियत को बड़ी नियामत समझना शुरू कर दे, फिर ये हाल नहीं होगा तो और क्या हाल होगा? मेरे ईमान वाले भाइयों, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पहले फरमा दिया और अजीब बात फरमाई, अली यूशक वालना से ज़मान अयाद अलना से ज़मान, लोगों पर अनकरीब एक दौर आने वाला है, लाइब कामिल इस्लामी इल्ला इस्म हो, बस इस्लाम का नाम बाकी होगा, बाकी इस्लाम नहीं होगा। इस्लाम क्या हिदायत देता है? इस्लाम किन सिफात को पैदा करता है? मुस्लिम होने के बाद किन कामों का आदमी करना चाहिए? मुस्लिम होने के बाद किन किन कामों में शुगल रखना चाहिए? इस्लाम के साथ कैसी मोहब्बत होनी चाहिए? पर मैं करीब ऐसा दौर आएगा वो सारी सिफात ख़त्म हो जाएंगी, बस खाली खोल रह जाएगा, इस्लाम के खोल होगा, हम मुसलमान हैं। और इससे आगे अजीब बात फरमाई, वला यबका मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, अली कुरान तो होगा, सहीफा होगा, घरों में भी होगा, मस्जिदों में होगा, लाइब्रेरियों में होगा और मार्केटों में बड़ी बड़ी दुकानें होंगी, उनमें कुरान पाक मौजूद होगा। लायब का मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, कुरान मौजूद होगा लेकिन हकीकत खाली होगी, हरूफ मौजूद होंगे लेकिन कुरान के अहकामात, कुरान के अहकामात, कुरान पाक ने जो हिदायत दी हैं उन हिदायत से इंसानों के दिल खाली होंगे, पढ़ने के अतबार से भी, समझने के अतबार से भी, अमल करने के अतबार से भी। क्या अजीब बात फरमाई है! आज आप देखेंगे हर बहरफ ये चीज़ साबित हो रही है, कुरान मौजूद है, हम में से हर भाई के घर में मौजूद है, बल्कि मुमकिन है बाद लोगों के हर कमरे में मौजूद हो, और यूँ है मुमकिन है बाद अफराद के हर मोबाइल में मौजूद हो, लेकिन खाली मौजूद ही तो है, खाली मौजूद ही तो। कुरान क्या कहता है? कुरान किन औसाफ़ की तलकीन करता है? कुरान किन इरशादात को अपनाने के लिए कहता है? उससे खाली है। तो पैगंबर फरमाते हैं ला यबका मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, बस एक ज़माना आएगा कुरान पाक होंगे, घरों में भी होंगे, मस्जिदों में भी होंगे, मकातिब में होंगे, मदारिस में होंगे और बुक सेलरों के पास होंगे, कुरान पाक का सहीफा मौजूद होगा कुरान पाक की शक्ल में, लेकिन इल्ला रस्मुहु सिर्फ लिखा हुआ होगा, अंदर की कैफियत, अंदर की कैफियत नहीं होंगी। अंदर क्या होना चाहिए? आदमी कुरान पाक की तालीमात पर अमल करना चाहिए, उससे नफूस खाली होंगे। मेरे ईमान वाले भाइयों, आज के दिन हमें फिर याद दिलाता है हम इस्लाम के साथ, कुरान पाक के साथ अपने ताल्लुक़ को मजबूत करें। हम में से हर भाई सोचे कुरान पाक मेरे लिए नाजिल हुआ है, मुझ पर नाजिल हुआ है, और ये मेरे लिए नाजिल हुआ है, मेरी हिदायत के लिए नाजिल हुआ है, ये किताब हिदायत है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने का मतलब ये है
पूरी उम्मत को कुरान पाक अता फरमा दिया गया है। अब उम्मत के हर फर्द को चाहिए कुरान पाक के साथ अपने ताल्लुक को इंतहाई मजबूत करे। और तीसरी पेशन को ही फरमाई जनाब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मसाजिदुहुम आमिरतुन वही खराबुम मिनल हुदा। अली ज़माना आएगा मस्जिदों में दौड़ लगेगी, मस्जिदों के बनाने में रीस लगेगी, मस्जिदों के बनाने में एक दौड़ लगेगी। हर बस्ती चाहेगी बस मेरी मस्जिद, हर इलाका चाहेगा बस मेरी मस्जिद, हर मोहल्ला चाहेगा बस मेरी मस्जिद, यानी एक से एक मस्जिद बनेगी। नए से नए डिज़ाइन होंगे, हर सहूलत मौजूद होगी, बाथरूमों की सहूलत मौजूद होगी, वाशरूमों की जो है सहूलत उनको जो है मौजूद होगी, उनमें नमाज के लिए तरह तरह का इंतज़ाम होगा, ठंडे और गर्म पानी का इंतज़ाम होगा, नई नई कालीनें होंगी, तरह तरह के डिज़ाइन होगा, कई कई मंजिला मस्जिद होंगी। वही खराब मिनल हुदा, लेकिन इबादत के एतबार से वीरान होगी, यानी इबादत के एतबार से कोई उनमें उनको मुजयन करने के लिए तैयार नहीं होगा। या यूँ कहिए कि खाल खाल लोग जाएंगे, इंतजाम तो कर देंगे, लेकिन जो मस्जिद में जाने का मकसद है, जो मस्जिद से हासिल होना चाहिए, उससे मस्जिदें खाली होंगी। याद रखना चाहिए इस्लाम की शुरू की 3 सदियाँ या 4 सदियाँ ये तालीम देती हैं, इनसे पता चलता है शुरू के 3-4 सदियों में, 300-400 सालों में जो काम भी होता था दीन का मस्जिद से होता था। हर मस्जिद एक मरकज़ होता था और हर चीज़ का मरकज़ होता था, तालीम का मरकज़ होता था, तालीफ का मरकज़ होता था, बैतुलमाल का मरकज़ होता था, हिदायत का मरकज़ होता था, एक दूसरे की जो है मिलाद कुर्सी का मरकज़ होता था, और बस्ती और इलाकों की रहनुमाई का मरकज़ होता था, हर तरह का मरकज़ होता था मरकज़ मस्जिद, हर मस्जिद एक मरकज़ होता था। अब वो मस्जिदें इस एतबार से खाली हो चुकी हैं। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अली तुम देखोगे ये 3 पेशगोईयाँ अनकरीब पूरी होंगी, इस वक्त वो पूरी हो रही हैं। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ कर मारी, और क्या दुआ की, इलाहुल आलमीन मैं इनको बसा रहा हूँ, आप आबाद कर दीजिए। आबाद हो गए, इस्माइल बड़े भी हो गए, लेकिन फिर इम्तहान लिया गया और अजीब इम्तहान था। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ख्वाब में देख रहे हैं, अन्नी अजबा होगा, काल या बनैया अन्नी अजबा होगा, मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ। बेटे से कह रहे हैं मैं तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, बेटा भी बेटा है, ये मकतब की करामत थी या फैज़ान नज़र, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी, ये किसकी करामत थी? ये यकीनन मकतब की करामत भी थी और फैज़ान नज़र इब्राहिम की नज़र पड़ी हुई थी, उन्हीं की तरबियत थी कि इस्माइल ने जब यूँ सुना अल्लाह मेरी कुर्बानी चाहते हैं, तो बजाय बग़ैर किसी हिचकिचाहट के साफ साफ कह दिया, इफ़ाल मा तुमर, जो आपको हुक्म दिया जा रहा है आप कर दीजिए। और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इस्माइल की कुर्बानी को इस तरह कबूल किया कि उनकी जगह दुम्बे को भेज दिया। और यूँ अल्लाह ने खुद फरमाया, कद सद्दक्त रुया, तुमने ख्वाब को सच कर दिखाया, हम ये चाहते थे कि बस तुम इस्माइल के गर्दन पर छुरी रख कर ये साबित करो तुम वाकई मेरे खलील हो, और तुमने साबित कर दिया, तुम ही खलील हो, तुमने साबित कर दिया है, सद्दक रुया, ख्वाब सच्चा हो गया है, इस्माइल को छोड़ दिया, दुम्बे को ज़िबा कर दिया। तब से सुन्नत इब्राहिमी चली आ रही है। अल्लाह के रसूल अल्लाह के रसूल के सहाबा ने पूछा, मा हाजिल अज़ाहिया रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल इस कुर्बानी में क्या है हमारे लिए? आपने फरमाया, कुर्बानी तुम्हारी जद अमजद हज़रत इब्राहिम की सुन्नत है। सवाल कर के फमालना फ़िया या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल इसमें हमारे लिए क्या नेकियाँ हैं? नबी रहमत सल्लम ने फरमाया, और नेकियाँ तो हैं ही, ये भी नेकी है कि कुर्बानी के जानवर पर जो बाल होता है हर बाल पर तुम्हें नेकी मिल रही है। साहब ने पूछा, अल्लाह के रसूल जो ये ऊन होती है भेड़ वगैरह पर, फरमाया इसके हर बाल पर भी तुम्हें अजर मिल रहा है, लेकिन कुर्बानी है क्या है इसको बताया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। सैयद आयशा रावी हैं, आप फरमाती हैं अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, आयशा 10 ज़िलहज्जा को अल्लाह के नज़दीक कुर्बानी के जानवर के खून बहाने से ज़्यादा और कोई चीज़ पसंदीदा नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से फारिग होने के बाद कुर्बानी करेंगे
और आलम में आज अल्लाह के बेशुमार बंदे कुर्बानी करेंगे, बस कुर्बानी करने से पहले लम्हा भर हम अपने उस जानवर के करीब खड़े हों जिसकी हम कुर्बानी कर रहे हैं, और फिर एक निगाह अपने दिल पर डालें, उससे पूछें किसकी कुर्बानी कर रहे हो, किसकी कुर्बानी कर रहे हो, इस जानवर की या अपने बुरे ख्यालात की भी, या अपने बुरे अकीदे को भी ख़त्म कर रहे हो, या अपने बुरे अखलाक को भी ख़त्म कर रहे हो, या अपनी बुरी ख्वाहिशात को भी ख़त्म कर रहे हो। कुर्बानी करने से लम्हा भर पहले इसको ज़रूर सोचिए। जानवर पर छुरी चलाना कदरे आसान है, लेकिन अपनी बुरी ख्वाहिशात पर छुरी चलाना ये मुजाहिदे का काम है, हिम्मत का काम है। हुज्जाज वहाँ रमी जमार कर रहे हैं, शैतान को कंकरी मार रहे हैं। खुदा जाने कंकरी मारने वाले तो लाखों होंगे, खुदा जाने कौन कौन ऐसी कंकरी मारता है कि फिर शैतान से अलग हो जाता है। ऐसे ही कुर्बानी करने वाले जब जानवर के इस जानवर की गर्दन पर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर छुरी चलाएं, उससे लम्हा भर पहले अपने दिल को देखें, इससे पूछें आज किस किस की कुर्बानी होनी है, फिर सोचें कि आज मेरे तमाम उन बुरे अकायद, बुरे ख्यालात और मेरे अंदर जो बुरी चीज़ें हैं उनकी भी कुर्बानी हो रही है नहीं, यानी उनको भी ख़त्म कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। और फिर मेरी जो ज़िंदगी का रुख है, मेरी ज़िंदगी के रुख को इन्ना सलाती व नुसुकी मेरी कुर्बानी व महयाया व ममाती, मेरा जीना और मरना अल्लाह के लिए है या नहीं है। एक ही आदमी खाली बोलता रहे इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, अल्लाह उस कौम की हालत नहीं बदलता है जब तक न कौम खुद अपनी हालत के बदलने का मुकम्मल आज़्म इरादा कर ले। हम खुद इरादा करें, हमारे अंदर जो चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें छोड़ना चाहिए उन्हें छोड़ दें। ये कितनी अजीब बात है, वो खित्ता जो पीर बोर कहलाता था, वो खित्ता जो इस्लामी खित्ता कहलाता था, वो खित्ता जो मुस्लिम खित्ता है, वो खित्ता जिसको हज़रत शाह हमदान ने बड़ी कुर्बानियों से सींचा है, उसी खित्ते में मनशियात अब आम हो रहा है। ये कितनी अजीब बात है, हर बाप अपने बच्चे से डर रहा है, हर उस्ताद अपने तालिबिलों से डर रहा है, हर शख्स अपने छोटे से और बड़े से डर रहा है, खुदा न करे कहीं इसमें मुलविस न हो जाए। ये क्या वबा है जो बस्ती बस्ती घर घर मोहल्ला मोहल्ला फैल रही है। आदमी सोचे इसके सदबाब के लिए जो कोशिश मैं कर सकता हूँ वो कोशिश मुझे करनी चाहिए। अपनी बस्तियों से, अपने इलाकों से, अपने घरों से, अपने इर्द गिर्द से जितनी भी वो बुरी चीज़ें हैं उनको आदमी को पाक साफ रखना चाहिए। आदमी की नज़र रहनी चाहिए अपने मोहल्ले पर, अपनी बस्ती पर, अपने इलाके पर। चल फिर कर देखना चाहिए बस्ती में क्या मिजाज उभर रहा है, बस्ती में कौन सी चीज़ें उभर रही हैं, और हर चीज़ नोट करनी चाहिए। हर मुसलमान जिम्मेदार है, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, बस्ती का बड़ा भी निगरान है, घर का बड़ा भी निगरान है, मोहल्ले का बड़ा भी निगरान है, उस्ताद भी निगरान है, इमाम भी निगरान है, मुअल्लिम भी निगरान है, हर आदमी निगरान है जो घर का बड़ा है, उसे जहन में रखना चाहिए। बड़ा भाई छोटे भाई का निगरान है, छोटा भाई उससे छोटे भाई का निगरान है, हर शख्स निगरान है। नज़र रखे कहीं ऐसा तो नहीं मेरे इर्द गिर्द वो चीज़ें पल और बढ़ रही हों, पनप रही हों जिनसे अल्लाह नाराज़ होता है, अल्लाह के रसूल नाराज़ होते हैं, माशरा ख़राब होता है। इसमें फुहाशी है, बेहयाई है, मोबाइल का आम चलन है, मनशियात है, और इसी तरह नौजवानों का दीन बेजारी का माहौल है। ये सब का सब वो मामला है। जी ईदगाह के लिए चंदे के लिए जो अहबाब खड़े हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, आप तमाम भाइयों से गुजारिश है कि ईदगाह की ज़रूरियात हैं भरपूर तावन फरमाएं। हर भाई की तरफ तवज्जो देनी चाहिए कि हमारी बस्ती, हमारे मोहल्ले और हमारे इलाके इन चीज़ों से पाक रहें। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा, अपने साहबजादे इस्माईल से पूछा, इस्माईल के जवाब क्या है, इफ़ल मात उमर, आप कर गुजरिए। इब्राहिम ने किया और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कबूली से भी नवाजा, कद सद्दक़्त रुया। उसी याद में उसी सुन्नत को हम आज के दिन अदा करते हैं। ये 10 है, 11 हैं, 12 हैं। कुर्बानी करते वक्त बहुत ख्याल रखना चाहिए कि ये कुर्बानी अल्लाह के यहाँ इंतहाई पसंदीदा अमल है। जो लोग साहिब वसअत होते हैं अगर वो कुर्बानी ना करें, बड़ी सख्त वईद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
जिस आदमी को अल्लाह ने वसत दी है और फिर वो कुर्बानी नहीं कर रहा है, फला या करबन्ना मुसल्लाना, वो हमारी ईदगाह में ना आए। पैगंबर फरमा रहे हैं, कोई आलिम नहीं कह रहा है, कोई इमाम नहीं कह रहा है, पैगंबर फरमा रहे हैं जिस आदमी को अल्लाह ने वसत दी है फिर वो कुर्बानी नहीं कर रहा है, साफ मना कर दिया है, फला या करबन्ना मुसल्लाना। और साथ में ये याद रखिए, घर में जितने लोगों पर कुर्बानी वाजिब है सबको कुर्बानी करनी चाहिए। एक बात ख़ास तौर से कहूँगा, आज का दौर सोशल मीडिया का दौर है, खुदा जाने आदमी क्या क्या सुनता है। मैंने जुमे के मौके पर भी कहा, इस्लाम के नाम पर बेशुमार यूट्यूब चलते हैं, बेशुमार चीज़ें चलती हैं, बेशुमार लेक्चर होते हैं। बहुत मोहतात रहिए। उलमा पर एतमाद कीजिए, उनसे सुनिए, बात समझ में आए तो उनसे पूछिए, एक से पूछकर मुतमईन नहीं होते दूसरे से पूछिए। खाली हवाओं में सुनना, हवाओं में अमल करना खतरे की बात है। कुछ पता नहीं कौन आदमी किस सिचुएशन से बोल रहा है, और कुछ पता नहीं कौन आदमी किसकी तर्जुमानी कर रहा है। जो सुनना उसको अमल में ले आए, बहुत खतरे वाली बात है, खुसूसन आज के दौर में बहुत खतरे वाली बात है। हमारा मसलक हनफिया इस बात की तालीम देता है, जिस आदमी पर कुर्बानी वाजिब है वो अपनी तरफ से कुर्बानी करे, शोहर पर भी है, बीवी पर भी है, वालदा पर भी है, अगर है तो करे, अगर नहीं है तो इस्लाम उस पर बोझ नहीं डालता है कि वो कर्ज लेकर कुर्बानी करे। लेकिन कुर्बानी एक अजीम तरीन अमल है। फरमाया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के जानवर का खून का कतरा गिरते ही कुर्बानी का जानवर अल्लाह के दस्ते मुबारक के हाथ में आ जाता है। फरमाया लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। अल्लाह फरमाते हैं हमें तुम्हारी कुर्बानी के जानवर का गोश्त, हमें तुम्हारी कुर्बानी के जानवर का खून नहीं चाहिए। अल्लाह तो फरमाते हैं हमें तुम्हारी कुर्बानी से बस तुम्हारे अंदर की कैफियत चाहिए। तुम क्या किस कैफियत के साथ कुर्बानी कर रहे हो? फिर बात लौट कर वहीं जाती है, बस इन सलाती व नुसुकी, कुर्बानी का जानवर ज़िबा कर रहे हैं। अल्लाह फरमाते हैं बल्कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कुर्बानी का जानवर की ज़िबा किया जाता है, खून का कतरा गिरते ही सारी खताएं माफ़ हो जाती हैं, सगीरा कबीरा तौबा से माफ़ होती हैं। और फिर खुश होकर आदमी कुर्बानी करे, आप कुर्बानी करके छोड़ देते हैं, अल्लाह का दस्त कुदरत, दस्त शफ़क़त, दस्त मोहब्बत, दस्त मिल्कियत उस कुर्बानी पर आ जाता है, ये मेरी है, मेरे बंदे अब उठाओ खाओ पियो। कुर्बानी करते हुए ख्याल रखना चाहिए इसका खून नालियों में नहीं बहना चाहिए। मुसलमान नफासत नज़ाफत का कायल है और होना चाहिए। इस्लाम हमें हुस्न अखलाक की तालीम ही देता है और इस्लाम हमें पाकिजगी की तालीम ही देता है। कुर्बानी के चमड़ों को, कुर्बानी के जानवर की टांगों को, कुर्बानी के जानवरों की बाकी चीज़ों को जिन्हें हम इस्तेमाल नहीं करते हैं उन्हें हमें किसी मुनासिब जगह पर दफन कर देना चाहिए या रख देना चाहिए। ये अच्छी बात नहीं है कि नालियों में खून बहता फिरे, ये अच्छी बात नहीं है चमड़ा जहाँ चाहा वहाँ डाल दिया, ये अच्छी बात नहीं है उसका खून और उसकी टांगे कहीं और डाल दी, ये मुनासिब बात नहीं है। पहले लोग इसका बहुत ज़्यादा एहतराम करते थे, दफन कर दिया करते थे। दूसरों को मौका मिलता है फिर कुर्बानी के मौजू पर उंगली उठाने का कि कुर्बानी के जानवरों की कुर्बानी तो करते हैं लेकिन बाकी चीज़ों की कदर क्यों नहीं करते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कुर्बानी करते वक्त आदमी खूब मोहतात हो, कुर्बानी के जानवरों को कुर्बान करते वक्त पहले अच्छी तरीके से देखभाल लेना चाहिए, बल्कि बहुत मुनासिब है उसे पानी से सैराब कर लेना चाहिए, खाने पीना उसे अच्छा देना चाहिए, बल्कि पालना चाहिए कुर्बानी का जानवर ताकि आदमी की कल्बी उनसियत इस जानवर के साथ हो जाए। इससे पहले होता ये था कि कुर्बानी करते ही दूसरे दिन नया जानवर खरीद लिया जाता था और आदमी सारे साल कुर्बानी के जानवर को पालता रहता था। इसलिए कि हदीस में ये भी तो आया है समीनु जुहायाकुम फैन्ना अलसराती मतायाकुम, फरबा कुर्बानी करो, मोटी कुर्बानी करो, ताज़ा कुर्बानियाँ करो, इसलिए कि कल ये तुम्हारी सवारियाँ बनने वाली हैं। और अगर इस रिवायत में थोड़ा ज़ोह भी हो, ये तो खुद अल्लाह के रसूल ने निशान फरमाया कि कुर्बानी के जानवर का खून गिरते ही तुम्हारी खताएँ माफ़ हो जाती हैं। आज ख़ताओं की माफ़ी का भी दिन है, कुर्बानी का भी दिन है, तजदीद अहद का भी दिन है। हम तजदीद अहद करें इस्लाम के साथ, कुरान के साथ, मसाजिद के साथ, हमारी मोहब्बत बड़ी हुई मोहब्बत हो उसी के साथ, हर बुराई से
हम खुद भी किनारा रहें और अपने अपने बिसात की हद तक बुराइयों को रोकने की कोशिश भी करें, बिलखुसूस जो बुराइयाँ माशरे में पनपती हैं इन बुराइयों से माशरे को पाक और साफ रखा जाए। ये आज का ये आज की ख़ास ख़ास जो हिदायत है कि हम अपने मोहल्लों को, अपनी बस्तियों को, अपने इलाकों को बुराइयों से पाक रखने की कोशिश करें। ख़ास तौर से इस्लाम की जो अजीम नियामत हमें मिली है, इस नियामत की हम कदर करें। अल्लाह आप सब हजरात के आने को बेहद कबूल फरमाए, क्योंकि सूरज की तपिश है और नमाज का एक वादा होता है और आप हजरात दूर दूर से यहाँ तशरीफ लाए हैं। अल्लाह आपने सहरे के आने को बेहद कबूल फरमाए। इस बात को जहन में रखा जाए कि इस वक्त हम सब अपने आप को नहा धोकर आए हैं, नए कपड़े पहने हैं। हमें इन मौक़ों पर एक बात को ज़रूर याद रखना चाहिए, एक दिन ऐसा भी आएगा जब हम नहलाए जाएंगे। आज हम अल्लाह के फजल एहसान से खुद नहाए हैं, खुद अपने कपड़ों में इंतखाब करके कपड़े पहने हैं, मैसर हुआ तो इत्र भी लगा कर आए हैं। इस वक्त हम इस मुकद्दस जगह में जिसे ईदगाह के नाम से याद किया जाता है पाक और साफ बैठे हैं, और एतमाद के साथ कहा जाता है हर आने वाला शख्स पाक और साफ बैठा है। जब इस हालत में होता है बंदा तो अल्लाह की रहमत इंतहाई मुतवज्जो होती है। इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए, इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए। और फ़ायदा क्या है कि अल्लाह की बारगाह में अपनी ख़ताओं की माफ़ी मांगनी चाहिए। इलाहुल आलमीन आपने मौका दिया है, न जाने कितने वो लोग हैं जो पिछले साल थे ईद उल अज़हा के मौके पर लेकिन इस साल नहीं है, हमारे भी कोई गारंटी नहीं है हम में से अगले साल कौन कौन इस दिन तक होगा या नहीं होगा। मुनासिब मौका है अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़ीद पुख्ता करें। हम बैठे हुए हैं, सफ़ों में बैठे हुए हैं, अल्लाह की तरफ मुतवज्जह हैं, अल्लाह को राज़ी करने आए भी हैं, इसलिए ये मौका है हम अपने कल्ब को खूब खूब पाक साफ बनाएं। आज जब हम इस मौके पर चाहते हैं हमारा हर दोस्त राज़ी हो जाए, ईद का दिन है तो हम क्या चाहते हैं, हर दोस्त राज़ी हो, हमारे घर का माहौल खुशी का माहौल हो, हमारे मोहल्ले का माहौल खुशी का माहौल हो, हमारी मस्जिद का माहौल खुशी का माहौल हो। हम आज के दिन हर एक को खुश करना चाहते हैं। अगर भाई भाई से नाराज़ है हम उसे भी कहते हैं छोड़ दो, जो कुछ था उसे माफ़ कर देते हैं। दोस्त दोस्त से नाराज़ होता है, दोस्त फ़ोन करके कह देता है छोड़ो जो कुछ था माफ़ कर दी है, आज ईद है आप मिल लेते हैं। जब हम दुनिया के अफराद को आज खुश देखना चाहते हैं हमें अल्लाह को भी आज खुश करना चाहिए, हमें अल्लाह को कहना चाहिए अल्लाह जो कुछ हुआ सो हुआ, अब हमसे राज़ी हो जा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, अल्लाह हमारे जमा होने को कबूल फरमाए। दुआ कर लेते हैं उसके बाद नमाज की तरतीब बयान होगी। अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़लमना अनफुसना, अल्लाहुम्मा रब्बना ज़लमना अनफुसना ज़लमना अनफुसना فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنك عفو كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا إله العالمين إله العالمين आज माफ़ी का दिन है, आलम में आज आपके अरबों बंदे ईदगाह और मस्जिदों में जमा होंगे, उधर मीना के मकाम पर हुजाज इकराम या अल्लाह रमी जमार और या अल्लाह क़ुरबानी का फरीज़ अंजाम दे रहे हैं अल्लाह करीम, वहाँ तो आपकी बरकतों और रहमतों का समुंदर चलता है लेकिन हमारी बस्तियों को भी खाली न कर, मौला करीम आखिर आपके बंदे हैं, ईमान आपने दिया, इस्लाम आपने दिया, हमारे माँ बाप के इसमें कोई दखल नहीं है,
जब आपने हम पर इतना करम कर ही दिया है, बस आज हम चाहते हैं हमारे घर का माहौल खुश हो, हमारे इर्द गिर्द का माहौल खुश हो, लेकिन हम उससे पहले चाहते हैं आप खुश हो जाए। आपकी खुशी के बाद सारी खुशियों का मज़ा है। अगर आप नाराज़ हो गए, लेकिन कोई खुशी खुशी नहीं है। बेटा खुश होकर क्या देगा, घर खुश होकर क्या देगा, अगर आप नाराज रहे, बस आप राजी हो जाए। ये पूरा मजमा सिर्फ आपकी रजा के लिए आया है। इनमें कौन ऐसा है जो आपको नाराज रखना चाहता है? कोई नहीं, कोई नहीं, वल्लाहि लज़ीम कोई नहीं। इस मजमे में कौन ऐसा होगा जो चाहता है कि मेरा रब नाराज रहे? कोई नहीं, बिल्कुल नहीं। हमसे गफलत हुई है, जिंदगी भर गफलत करते रहे हैं। आज राजी हो जा, आज राजी हो जा, माफ़ फरमा दे। बचपन की खताओं को भी माफ़ फरमा दे, लड़कपन की खताओं को भी माफ़ फरमा दे, जवानी की खताओं को भी माफ़ फरमा दे, इस उम्र की खताओं को भी माफ़ फरमा दे। या अल्लाह सर से लेकर कदमों तक की हर हर अज़ू की खता को माफ़ फरमा दे। ज़बान चलती रही, गीबतें होती रही, झूठ निकलता रहा, चुगलियाँ होती रही, तोहमतें लगती रही, और ऐब की बातें कहती रही है ज़बान। हमने कभी न सोचा पकड़ भी होगी, लेकिन अब ख्याल आ रहा है, माफ़ी चाहते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह, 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 अस्तग़फिरुल्लाह तआला, रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वातुब इलैह। इलाहुल्लाह माफ़ फरमा, पूरी उम्मत को माफ़ फरमा दे, पूरी उम्मत को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह इस खित्ते के तमाम अहले ईमान को माफ़ फरमा दे, हमारे घरों के अफराद को माफ़ फरमा दे, हम को माफ़ फरमा दे। अल्लाह करीम, हम बंदे हैं, हमारी हाजतें ही हाजतें हैं। या अल्लाह आपने खुद मांगने की तलकीन की है। अल्लाह करीम, जिस भाई की जो जायज़ हाजत हो पूरा फरमा दे। हमारी मुश्तरका हाजत है तो हमसे राज़ी हो जा, हमसे राज़ी हो जा। या अल्लाह इस्लाम की अजीम तरीन नेमत जो आपने हमें दी है, बस इससे वाबस्ता रहने की तौफीक अता फरमा। हमारी नस्लों को इससे वाबस्ता रख, हमारी नस्लों को इससे वाबस्ता रख। कुरान जैसी अजीम नेमत आपने अता फरमा दी है, बस इससे खूब लो लगाने की, ताल्लुक़ जोड़ने की तौफीक अता फरमा। हमारी हर महल्ले की मस्जिद, हर बस्ती की मस्जिद एक रूहानी मरकज़ है। या अल्लाह उससे हमारे घर के हर बालिग फ़र्द को, हमारे बच्चों को जुड़ने की तौफीक अता फरमा, और हमारी घर की ख़वातीन को घर के कमरों में जो मुसल्ला है, नमाज की जगह है, उसके साथ जोड़ दे। मौला करीम, जब आपने इस्लाम जैसी नेमत हमें दे दी है, इसकी हिफाजत की भी तौफीक अता फरमा दे, इस पर चलने की भी तौफीक अता फरमा दे। या अल्लाह मजमे में जो बीमार हों शिफाए कामिल अता फरमा। रूहानी बीमार तो हम सभी हैं। या अल्लाह कल्ब को शिफा अता फरमा। जिस्मानी तौर पर जो जिस मर्ज में मुबतला है शिफाए कामिल अता फरमा। जिस भाई के जो जायज़ हाजत हो उसे मौला करीम उस जायज़ हाजत को पूरा फरमा। या अल्लाह जिन भाइयों के हम कुर्बानियाँ हैं उनकी कुर्बानियों को बेहद कबूल फरमा ले। हमारा यहाँ ईदगाह में जमा होना बेहद कबूल फरमा। या अल्लाह, या अल्लाह हम इस हाल में ईदगाह से बाहर निकलें तो हमसे राज़ी हो चुका हो। हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, हर हर ख़ता को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह हर आने वाले के आने को बेहद कबूल फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ी मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमुर राहिमीन।